से ही खरीदें। पर क्योंकि हम किसी जंग पर नहीं जा रहे हैं और $2 लाख ऐड करके हम ले सकते हैं ये $5 लाख वाली बोट कार। जमीन पर ये एक आम कार जैसी ही लगती है, कोई भी फर्क नहीं बता पाएगा। पर मजे की बात ये है, एक बार पानी में जाते ही ये बोट बन जाती है। पहले काल को जाने देते हैं। ये हम चले। ओ ये मुझे सही नहीं लग रहा, ये सही नहीं लग रहा मुझे। उन्हें आगे भेजा ताकि मैं देख सकूं कि ये काम करती है या नहीं। क्या हम डूब रहे हैं? नहीं, हम तैर रहे हैं। ओह, काम तो कर रही है। देखते हैं क्या होता है। ओह माय गॉड, हम पानी में कार चला रहे हैं। ओह इसे बीप सुनने तक दबाए